بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ومرشدنا وحبيبنا وشفيعنا ومعلمنا سيد الأنبياء والمرسلين وخاتم الأنبياء والمرسلين وسيد الدعاة والغزاة والمجاهدين محمد درود پاک پڑھنے المؤمنين وقال ربنا تبارك وتعالى وجل وعلا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا صدق اللہ مولانا العظیم اللہ پاک ہمارے آپ کے آنے بیٹھنے جمع ہونے دینی مذاکرے کو قبول فرما لے. تین دنوں سے مفید تر باتیں ہمارے آپ کے سامنے آئیں. اگر پرانا وہ عمل اور پرانی روش کی دو کان اس خاطر دیے گئے ہیں ایک سے سنا جائے اور دوسرے سے تو پھر کوئی فائدہ نہیں ہوگا. کام تو کام سے ہوگا نہ کہ حسن کلام سے ہوگا, ذکر کے التزام سے ہوگا, فکر کے اہتمام سے ہوگا. والدہ گرامی حضرت اقدس مولانا مولانا احمد صاحب نور اللہ مرقدہ فرمایا کرتے تھے کہ کیا بات ہے دینی اجتماعات کی کمی نہیں, جلسوں کی کمی نہیں, تعلیم کے حلقوں کی کمی نہیں, گشت و ملاقات کی کمی نہیں, لیکن جو خاطر خواہ تبدیلیاں چاہی جا رہی ہیں وہ معاشرے میں دکھائی نہیں دیتی. ان کی وجوہات کیا ہیں کہ ہمارا مقصد چلیے ورک شاپ ہے, پروگرام ہے, پریزنٹیشن پیش کریں گے, اپنی گفتگو سلیقے سے رکھیں گے, سننے والوں کا مقصد سننا, عمل کی نیتیں دور دور تک نہیں ہوتی تو تبدیلی جیسی نیت کیا کہتے ویسی برکت. تو انشاءاللہ ہم نے پہلے سے ہی نیتیں درست کیا ہے اور اسی خاطر قربانی دے کے آئے ہیں. اب سے انشاءاللہ جو کچھ سنا گیا عمل کریں گے بھائی, تو ابھی اس کی بھی تربیت کی ضرورت ہے. ہاں ذرا زیادہ چھیڑ خانی نہ کیجئے, وقت کم ہے. دیکھیے وہ بھی ناراض ہو گیا تو آپ اس کو چھوڑ دی, کیونکہ ایک پوائنٹ اللہ نے کہلوایا. بات ہم نے جو آیت پڑھا ہے بنیادی عقائد ہے, عقیدہ توحید, عقیدہ رسالت, عقیدہ آخرت. جو آیت پڑھی گئی ماکان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین, جو عقیدہ ختم نبوت کو بیان کرتی, کلیئر صاف اللہ نے کہہ دیا کہ اب آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے آدم علیہ السلام سے جو نبی اور رسولوں کا سلسلہ چلا رہا تھا, تحریر و عبارت میں آخر میں ایک نقطہ لگایا جاتا ہے, اسے کیا کہتے ہیں بھائیوں؟ ہاں کچھ آواز آئی, فل اسٹام کہتے ہیں, اسی کو عربی میں ختمہ بھی کہتے ہیں. اور وہی خاتم سید الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فل اسٹاپ ہے اس کے لیے. اب قیامت تک کوئی اور نبی نہیں آنے والا. رسول اگر کسی نے دعویٰ کیا تو ٹاپ لیول کے بڑے دجال اور کذابوں کی نشاندہی حدیث پاک میں کی گئی کہ آئیں گے کلہم یزعم انہ نبی, ہر ایک کا دعویٰ ہوگا میں نبی. مسلمان کذاب ہو, طلحہ ہو, صفار ہو, یا اس طائفے اور اس طبقے کے لوگ ہوں,
लेकिन क्या कहा सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने कि अना खातमुल अंबिया इला नबिय बादी, अना खातमुन नबियीन इला नबिय बादी। अब मेरे बाद कोई एक मिजाज है, एक फितरत है, जैसे पंखे के बारे में कोई काम था तो हमारी नजरें वो हमसे वाबस्ता नहीं, कोई जरूरत नहीं, लेकिन चूंकि एक मिजाज है आदमी कहीं थूक कर देखने लगे चार देखने वाले जमा न तहकी भाई क्या है, वो भी मुफक्किरीन की जमात तैयार हो जाती है। अब ये नहीं आदमी पूछता कि आप आए हैं, आप महदवियत का दावा करते हैं, आप मदीना शरीफ से आए हैं, वो जवाब देता नहीं बिहार शरीफ से आया। हदीस पाक में है कि उनकी पैदाइश आप थक गए इसलिए गुफ्तगु अब इस अंदाज से शुरू कर दिया ताकि ये भी नशातात में से है कि आप कहां से आए हैं, आपका दावा है सारी उम्मत मुंतजिर माना मेहदी की, तो आप कहां से आए, मदीना शरीफ से। आने वाला कहता है नहीं मेरी आमद हुई बिहार शरीफ से। तो हदीस पाक में क्या भाइयों इमाम मेहदी की विलादत कहां होगी, अरे बोले तो सही मदीने पाक में अब्दुल्ला साहब के घर नाम मोहम्मद रखा जाएगा, फिर वक्त के अब्ताब व अब्दाल गौस औलिया अल्लाह की नजरें जिनके बारे में कहा गया कि इनकी निगाहें तकुफियासतन मुकमिन फइन्नहु यंज़ुरु बिनूरिल्लाह, जिनके बारे में बुखारी शरीफ में कहा गया कि जब बंदा फराइज के साथ नवाफिल का एहतमाम करता अहबबतुहु फइज़ा अहबबतुहु कुंतु समअहु अल्लज़ी यस्मअु बिहि, जब मैं उसे अपना महबूब बनाता हूँ तो फिर उसका कान बनता हूँ जिससे, उसकी आंख बनता हूँ जिससे। अब फिर कुछ लोग, असल में क्या है मर्ज एक होता है गैस का, गैस्ट्रिक बीमारी जो है बड़ी खतरनाक है साहब, अगर किसी का गैस बदन के किसी हिस्से में चला गया वहां नाकाबिले बर्दाश्त दर्द और तकलीफ शुरू होती है, और अगर वही गैस दिमाग पे चढ़ गया बाद मरतबा जिस्मानी मौत होती है बाद मरतबा रूहानी मौत। हजरत मौलाना मंजूर मेकल साहब ने फरमाया हमारे यहाँ का एक सीधा साधा पठान बड़ा नेक तबीयत बड़ा सीधा साधा, अचानक न जाने क्या बात पेश आई और कहने लगा मैं खुदा हूं। क्या कहने लगा, मैं खुदा हूं। समझदार बड़े लोग थे, मार कुटाई नहीं किया ये क्या गुस्ताखी है, उसको ले गए डॉक्टर और हकीम साहब के यहाँ, हकीम साहब ने नब्ज पे हाथ रखा चूर्ण दे दिया और जैसे ही पेट साफ हुआ खुदाई बाहर हो गई। तो ये गैस किसी को भी चल सकता है, और फिर वो उम्मत में फितना बादरू बिल अमल फितनन कतुअ लैल मुज़लिम, सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने हर वो चोर दरवाजे की निशानदेही की पॉइंट आउट किया जो हम जिससे हमारे ईमान व अकीदे के लुटेरे आ सकते हैं कि देखो एक वक्त आएगा यस्बिहु रजुलु मुमिना व युमसी काफिरा। हाँ इतना खतरनाक जमाना, ये शकीली कि पहला ही कदम हदीस पाक में क्लियर है पैदाइश कहाँ नाम क्या, अली अल मुर्तजा रजी अल्लाह ताला अन्हु के खानवादे से फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा की औलाद से होंगे सादात में से होंगे, तू कौन तेरा बाप कौन, उससे पूछने के बाद कि उसका थूका चाटने जमात गिर गई है। हाँ ये मेरे भाइयों हमें उनकी हमदर्दी और फिक्र करना भी पूना का सफर हुआ हजरत मौलाना का इसी साल शव्वाल के बाद हुआ था, तहफ्फुज खत्म नबुवत के जिम्मेदारान अहबाब ने इसी एक हफ्ता कबल मजरू किया, तीन दिन हालात जमीनी तौर पर ग्राउंड लेवल के इतने खतरनाक थे हम मुतमईन अपनी थपकियां दे रहे हैं, मेरे मदरसे में तलबा की मकतब में तादाद इतनी, मदरसे में मुकीम तलबा इतने, सहरुल्ला जमातों का आना जाना इतना, ये सारी मेहनतें सरगर्मियां मुबारक, लेकिन साहब जो ग्राउंड लेवल की इत्तलाआत हैं कि शरीयत सरगर्म अमल है और जहां जरूरत पड़ती है हुस्न की सौगात मुतरे के नाम पे पेश करके। हजरत मुफ्ती ज़रवानी खान साहब ने अपना वाकया रहमतुल्लाह अलैह ने आपने भी यूट्यूब पे सुना होगा, ट्रेन में सफर के दौरान हजरत ने शिया साहब जो थे उनसे गुफ्तगू किया, गर्मा गर्मी हो गई, हजरत ने कहा अपनी ये कौन है तेरे साथ, बहन मेरा मुताल कर दे, बड़े नाराज हुए।
उसके बाद हजरत कहते हैं रात का कोई पहर सीट पे लेट गया और किसी ने आके पैर जो है वहां हाथ रखा और मुझे बेदार किया। हजरत कहते हैं जब हजरत मुफ्ती जफरुल्लाह खान साहब कहते हैं गौर से देखा वही साहब जो बड़े गजबनाक हो गए, तिलमिला गए, कहते हैं कि हमशीरा हाजिर है। आप जो है पूना की रिपोर्ट है साहब, बच्चों से कहवा खानों पे हम और आप मुतमईन वो मिलते हैं, खैर खैरियत पूछते हैं, दोस्तियां करते हैं। हमारा वक्त लग रहा था चिल्ला मुंबई में मदीने पाक के साथी और मक्के मुकर्रमा के मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के ऑफिसर थे मदीने पाक के शेख किसान, हमारे मुंबई के जो जिम्मेदार थे वो कहने लगे आप उलमा को अछूत नहीं बनना चाहते। इमामत किया, मुसल्ले से गायब हो गए, जैसे बुराक से आए और फिर गुजरे में गायब, सुरमन रहा इमाम गायब हो गए, मकतब पढ़ाया निकल लिए। साहब एतराफ है जो कुर्बानी एक मकतब का आलिम देता है उसका कोई बदल नहीं पेश कर सकता, लेकिन अगर मैंने आपने उम्मत के इन जवानों से दोस्तियां नहीं की बातें तो कैसा आगे बढ़ चुका है। मुनज़्ज़म तौर पे कर्नाटक के वीरान जामियात, स्पेन की जो है जामिया कुर्तुबा देखें उसकी वीरानी हमें पुकारती है कि पहले बातिल ने उलमा से काटा है, बदगुमान किया तो कोई ऐसे ऐसे फितने की हमामा बांध कर और माशाल्लाह टेबल रखा है उसपे से हाले सिक्ता उर्दू में दीगर शुरुआत और फिर औलिया अल्लाह की करामतों पे हर्जा सराई बदजबानी आदमी करता है। हदीस पाक के हवाले से गुफ्तगू उठाता है और बुखारी शरीफ की ये रिवायत नहीं याद आती उसे जिसमें कहा गया अल्लाह कहते हैं आप मैं बन जाता हूँ तो तेरे पेट में मरोड़ क्यों होता है कि अच्छा फला आलिम साहब ने ये देख लिया तो फिर जाओ और कहो जरा स्कैन करके बताए ना कि किडनी में पथरी है या पित्त की थैली में, कोई बात मारो घुटना फूटे सर कि करामा कैसा कितना खूबसूरत अंदर लॉजिक देखो। जब हमने आपने दोस्ती नहीं हम और आप दोस्ती नहीं करेंगे, अरे है ना पंचर बनाने वाला टेबल पे किताबें रख के बैठता है, तीन घरों का बोझ कांधे पे जिस मुफ्ती को कितना मसरूफ होगा, जब मुफ्ती साहब पहुंचे तो ना जाने किस बिल में घुस गया, अरे कुछ याद इशारों की जबान समझते कि नहीं, वो मुफक्किर मिल्लत जो इमामा बांध के और इंतहाई बद तहसीबी वाली भोंडी जबान, मुफ्ती साहब तीन घर का बोझ था तो चार घर हो गए। सफल हुआ उम्रे का बड़े भाई हम गए हजरत के से मिलने मुनाजिर इस्लाम हजरत माना इलियास भोमन साहब दामद बरकातुह से बड़े भाई ने पूछ लिया हजरत घर में सब खैरियत है, तो हजरत ने फरमाया ऐसे ना पूछे ये पूछे घरों में सब खैरियत है क्योंकि वहां तो माशाल्लाह हम सिर्फ ख्वाब देख सकते हैं, वहां जमात वाले भी बड़ी हकीमाना बात करते हैं। उसी जमात में उन्हीं ने कहा अरे आप एक में चार का मजा क्यों नहीं अल्लाह से मांगते एक में अरे बोले ना एक में खर्चा एक का और मजा, हाँ सुभान अल्लाह क्या बात है। लेकिन साहब हाँ बांध जो है दीन और शरीयत चलिए अकमलतु लकुम दीनकुम, कोई वीकनेस और वीक पॉइंट नहीं है, खुद को एक शुतुरमुर्ग की तरह रेत में गर्दन गाड़ कर हकायक से आंखें नहीं चुराई जा सकती। हाँ जो बात है हमारी कमजोरियां बड़ी बड़ी उम्रें हो गई है, पढ़ी लिखी बहनें खाली बैठी है, दीनदार दीनी तालीम याफ्ता दुनियावी तालीम याफ्ता ना जाने उम्मत किसे जो तलाश कर रही है। एक बड़े महाराज के एक आलिम साहब ने एक वक्त में बड़ी प्यारी बात कहा था, हालात देखें कोरोना में कम उम्र कितनी बहनें बेवा हो गई और फिर कसरते इस दीवार का कॉन्सेप्ट जो है सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम का, उन आलिम साहब ने बड़ी प्यारी बात कहा कि सैयदुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वो दरूद पाक तो मोहब्बत से पढ़ते रहे सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने उम्मत की बेवाओं को राशन नहीं दिया है। अभी क्या एक स्कीम चल रही लाडली, क्या ऐसी कोई स्कीम बताए लाडली बहन और क्या और भी कुछ है साहब
और रिपोर्ट्स देखें कि उस बहाने से हमारी दीनी बहनें और खवातीन को खरीद करके कर्ज दे के फिर किस तरह बाजारों में पेश किया जा रहा है उनके इस्मतों को साहब। सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब एक ही जंग में बड़ी तादाद सहाबा की शहीद हुई, औरतें बेवा बड़ी तादाद की, तो राशन नहीं दिया, शोहर आता किया, आज उसके पेट की जरूरत भी बहुत पूरी करे उसकी आबरू का मुहाफिज और पहरेदार भी। राशन बांटने वाले दो चार बार राशन की थैलियां देकर इज्जत का व्यापार कर लेते हैं इंसान। हाँ, तो ये दीन अल्लाह ने बड़ा प्यारा अता किया है, बड़ा प्यारा अता किया है। हमारी और आपकी कमजोरी है, तो हजरत मुफ्ती ज़रवली खान साहब ने कहा कि वो साहब हाथ बता दें और कह दें हमशीरा हाजिर है। हमशीरा तो ये पूना की रिपोर्ट है कि शीरियत एक अलग सरगर्म अमल है, ईसाइयत अलग मुतहरिक है, कादियानियत का क्या कहना, शकीरियत का क्या कहना, ये मिर्जाइयत, हाँ मोहम्मद अली मिर्जा वाली मिर्जाइयत, गामदियत क्या कहें साहब। और इस पर सोने पे सुहागा नहीं, जुल्म पर जुल्म ये है, गजब बालाए गजब ये है। एक्स मुस्लिम जिन्होंने इस्लाम को ठुकरा दिया, ऐसे लोग भी सरगर्म में अमल हैं। तो ये प्रोग्राम हमें और आपको दावत फिक्र अमल देता है कि हकायक की बतौर खास है कि खलके के हम और आप जिम्मेदार कि बड़ी उम्र के लोगों को हजरत मौलाना शाह आलम साहब दामत बरकातुल्लाह ने बड़ी आसान किताब लिखी, आप अपने इलाके के हमें चौमुखी लड़ना है, चार जानिब से जो उम्मत पे वार और हमले हो रहे मुकाबला करना है कि रुहबानुन बिललैली वफुरसानुन बिन्नहार। हमारे अकाबरीन मशायख जो है जश्न आजादी के मौके पे जिनका हमने नाम एजाज और इफ्तिखार के साथ लिखा, उनकी सीरत जब देखें कि एक तरफ बोरिया नशी दिखाई देते हैं और दूसरी तरफ तहरीक के रेशमी रुमाल के खाके और ताने बाने बुन रहे हैं। कहां हिंदुस्तान और कहां की एक क्लास मादर इल्मी दारुल उलूम देवबंद की, और कहां अफगान और कहां जो उस वक्त की खिलाफत की तहरीक से वाबस्ता अल्लाह को नहीं मंजूर था। तो मेरे भाइयों हमें पूरी दयानतदारी से कि जब अल्लाह वालों की सोहबत में जाता है हजरत वाली साहब के पास, मकातिब के उलमा मुदर्रिसीन मुफ्तिया ने किराम शेखुल हदीस हजरान के पास कर चंद दो चार दिन गुजार के जाते थे तो तासुरात के पर्चे में लिख के जाते हजरत खयानत किया करते थे, हम वक्त 8 बजे का 8:15 बजे आते थे, खयानत के साथ बरकत नहीं आ सकती। महाराष्ट्र के साहब 40 साल से जायद अरसे से हजरत वाली साहब के पास साथ वाबस्ता, कहने लगे गोलीबार झोपड़पट्टी इलाका, हजरत आगे शाम की छुट्टी से 7-5 मिनट पहले मेरे बच्चे क्लास से बाहर किफाइयां एक तरफ रखी गई थी, हजरत ने फरमाया लगता है वक्त से पहले आपने छुट्टी दिया, सारे बच्चे बाहर हैं, अभी 4 नहीं बजा, किफाइयां सब सलीके से रखी हैं, यानी मैंने आने से और 2-4 मिनट पहले आपने सब भेजा है। रजिस्टर देखा तो वो कहते हैं मैंने दस्तखत किया था 4 बजे। तो हजरत वाले साहब ने रो रो के कहने लगे, हजरत ने झिड़का नहीं, हजरत ने डांटा नहीं, वापस से कहा मौली साहब जवान हैं, इंसान हैं, तकाजे आपके साथ लगे हैं, अगर कभी कोई जरूरत पेश आ जाए तो आप जिस वक्त जाएं रजिस्टर में वही वक्त लिख के साइन कर लिया। कहते वो दिन था आज का दिन, फिर मुझसे ये खयानत नहीं। हजरत ने क्या कहा कि 4 के 4 असातिज़ा मोबाइल में मसरूफ हैं। तो साहब एक तरफ हमें मकतब की जिम्मेदारी को पूरी दयानतदारी से अदा करना है, हमारा रिश्ता दावत और तबलीग की मुबारक मेहनत से जितना हम कर सकते हैं, दूसरी तरफ से मुतालिबात हमने खुद अपने कानों से मरकज हजरत निजामुद्दीन में हजरत मौलाना इब्राहिम देवला साहब से सुना, अल मशगूल ला युशगल। हजरत ने क्या फरमाया अल मशगूल ला युशगल, लेकिन साहब जितना कर सकते हैं वो तो करें। ये जो दूरी है खड़ा कोई जमात आई वहां पर से हम तो ऐसा चेहरा, हाँ परायापन चेहरे पे बसा लेते हैं कहीं आ ना जाए। वहां मरकज के अकाबरीन की तबलीग है कि जब जाओ किसी मस्जिद में तो फिर वहां के खुसूसी मुलाकात वहां के इमाम साहब से मुदर्रिस साहब से, अगर वो नहीं हक अदा कर रहे हैं तो वारिसीन अंबिया तो विरासत की जिम्मेदारी को अदा करें। हर एक को गले लगाना, करीब करना,
कहां से जमात आई, खैरियत तो है, मैं मुदर्रिस हूँ, मस्जिद का इमाम हूँ, बिना तकल्लुफ कोई बात हो मैं हाजिर हूँ। हजरत वाली साहब नवरल्लाहु बरकतहू फरमाया करते थे, मुंबई के लोकल स्टेशन पे खड़े ट्रेन का इंतजार कर रहे हैं, एक साहब हमारे उस्ताद गिरामी मौलाना नूर आलम साहब खलील अमीनी की ज़बान और ताबीर थी, शेखुल हदीस टाइप के, यानी कपड़ा मौलवी, आए हजरत वाली साहब से वापस से मिले, हजरत पहचाना, हजरत वाली साहब ने कहा नहीं, कहने लगे हजरत इतना वक्त पहले मेरी जमात आपके मस्जिद में आई, मेरा सामान बन चुका था, मैं जमात से घर वापस वक्त अधूरा छोड़ के जा रहा था, लेकिन आपका सामना हुआ, मोहब्बत से आपने सलाम किया, मुआनका किया, गले से चिमटाया, खैरियत पूछा, और मेरा दिल जो है जो है भर आया था, गुबार छट गया, मैंने वक्त लगाया, आज अपने इलाके का जिम्मेदार। तो साहब ये अछूतपना, परायापन, हालात दुश्मन किन किन राहों से हमें बेदार रखना कि अपने हम इमाम हैं, अकायद की तालीम एक अकीदा सुनाए, अपने बच्चों को ग्रुप बनाए कि हमारे पास से पढ़े कितने बच्चे कितनी बच्चियां गई, खैरियत तो पूछे कि वही हमारा रवैया और बर्ताव ऐसा, दुनियादाराना ताल्लुक, खुदगर्जियां, मफाद परस्तियां, तो हम नंबर ऐड करते हैं, शिकवा शिकायत न करें साहब, हमारे अकाबरीन और मशायख की सीरत क्या थी कि एक तरफ खप जाते थे और दूसरी तरफ तन्हाइयां कैसी, अली ने नदवी रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं, मेवात का एक इज्तिमा और आसानियों वाला नहीं, लाइट भी है, वजू का पानी भी है, बैतुल खला भी है, खाना भी आलीशान तैयार, ये सब कुछ नहीं, लकड़ियां चुन के लाई जाए, फिर कुछ खाने को पकाने का इंतजाम हो, पानी कुओं से तालाबों से जरूरत पूरी की जाए, इतनी शक्तियों का दौर, कहते हैं इज्तिमा खत्म हुआ, मैं थक के चूर हो गया, मेरे मन में आया किसी कोने में जाके आराम करूं, नजर दौड़ाया कि फला मस्जिद दूर की है, जाके सोता हूं, गए हैं और कहते हैं सोया, रात का कोई पहर था, किसी के बिलक बिलक के रोने से मेरी नींद टूट गई, मैं बड़ा गुस्सा आया, आया था एक कोने कुंज आफियत गोशे राहत तलाश करके, यहाँ भी आफियत के दुश्मन चले आए, कहने वाले ने कहा है ना, मेरी आफियत के दुश्मन मुझे चैन आ चला है, कोई और जख्म ताजा, कोई और जख्मे काजा, कहते यहाँ भी चले आए, लेकिन वो तड़पना बिलकना, कहते हैं मजबूर हो गया कि उठूं और जाके देखूं ये कौन है, कहते करीब गया तो मेरी हैरत की इंतहा नहीं, हजरत जी मौलाना इलियास साहब रहमतुल्लाह अलैह, आगे लिखा है हजरत ने हमारी और आपकी तरबियत के लिए कोई कोना ढूंढता है रोने के लिए, कोई कोना ढूंढता है सोने के लिए, साहब दिन बच के अभी असर बात भी मुजाकरा अल्लाह में न जहन में न दिमाग में, आप में से किस मुखलिस की कुर्बानी का सबका कि अल्लाह ने अजीब बात कहलवाई, यही बात की पढ़ाने के बाद, पढ़ाने से पहले अल्लाह से दिल का कनेक्शन हाथ उठाए बगैर भी तो जोड़ सकते हैं, मौला ये कमजोर बंदा क्या कर सकता, आपकी मदद के बगैर कुछ नहीं हो सकता, मेरी मदद फरमा दीजिए, सलीका आप आता फरमा दीजिए, इन बच्चों के ईमान व अकीदे जान माल आबरू के इबादत का जरिया बना दीजिए, मकतब को मुनज्जम निशानी बना दीजिए, मांगी जाती है ये चीजें, ये सीरत आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या कहा कि ये फिक्र अकेडमी का सेमिनार मेवात दारुल उलूम मुहम्मदिया मील खेड़ला में हुआ, तैतुता जामे हिदायत जयपुर में, डेढ़ महीना पहले कुछ सियासी हालात ऐसे, कहां किया जाए, परेशान हुए जिम्मेदारान, मेवात के दारुल उलूम मुहम्मदिया के मौलाना राशिद साहब, उनके भाई अरशद साहब और दीगर भाइयों ने कहा हम मेजबानी के लिए तैयार, बजाहिर सेहत में होता है सीधे साधे लोग, डेढ़ महीना पहले इतना बड़ा खर्च, छह सात कंट्री ममालिक के लोग आया करते हैं, लेकिन मिसाली उन्होंने मेजबानी किया, गुजरात जैसे तरक्की याफ्ता फराफी वाले मदारिस के जिम्मेदारान को अपने दांतों तले उंगली दबाने पे मजबूर कर दिया, हुस्न इंतजाम की बुनियाद पर, सफाई का क्या कहना, हम थे शिरकत थी हजरत वाली साहब की सरपरस्ती में, वल्लाहु मुतकद्दिरु की आखिरी दुआ, तो इख्तितामी मजलिस में बड़े मुल्क के इदारे के एकेडमी के बड़े जिम्मेदारान ने कहा इन्नमा औवादुना कुतुबुना,
कि हमारी तो किताबें ही हमारे वजीफे हैं, तो बजाहिर है कि इत्मीनान खुद को देना था। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत देखें, अल्लाह ने क्या कहा, या अय्युहल मुज़म्मिल कुम अल-लैल इल्ला क़लीला। सहाबा की जिंदगियां देखें, रुहबानुन बिल-लैल व फुरसानुन बिन-नहार। हजरत वाली साहब ने सदारती गुफ्तगु में कहा कि हजरत मौलाना मुफ्ती शेखुल इस्लाम मौजज़ाती शख्सियत मुफ्ती तकी मोहम्मद तकी उस्मानी साहब रहमत दामत बरकातुहु ने लिखा कि कादियानियत के खिलाफ तहरीक बपा थी, उलमाए किराम ने दिन रात एक किया था। हजरत मौलाना मोहम्मद यूसुफ साहब बिन नौरी रहमतुल्लाह अलैह जो अपनी दराज उम्री के बावजूद उसके खिलाफ जो मुकदमा चल रहा था उसकी तैयारियों में कभी इधर कभी उधर सुबह शाम सफर अजफार में, लेकिन रात के 2 बजे 2:30 बजे मुसल्ले पे अल्लाह के सामने हाजिर हो जाया करते थे। तो मेरे भाइयों, ये कुर्बानी हम कमजोर लोग हैं, कोई नमाज के बाद का एक वक्त तो तय हो कि एक तरफ हमें अल्लाह ने चुना है कारहाए नबुवत की खिदमत के लिए, हम में से हर एक खत्म नबुवत का अल्हम्दुलिल्लाह, मकतब का मुअल्लिम भी खत्म नबुवत का मुहाफिज है, हाँ मदरसे का मुदर्रिस भी खत्म नबुवत का मुहाफिज है, हर दाई को मुबल्लिग भी हर खानकाह ही वो खत्म नबुवत का मुहाफिज है। अल्लाह ने कुरान में जहां मकाम खत्म नबुवत को बयान फरमाया वही खादिमी ने खत्म नबुवत का वजीफा देखे। ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما। ये मकाम खत्म नबुवत है, बयान खत्म नबुवत है, खादिमीन खत्म नबुवत का वजीफा। या अय्युहल लदीन आमनु ذكروا الله ذكرا كثيرا। अल्लाह बयान करने साथ तो मैं अपने गरीबान में हम सब सोचें कि इन तमाम सरगर्मियों के साथ यौमिया तिलावत का क्या हाल है, वजीफे और तस्बीहात का क्या हाल है, अल्लाह तो क्या कह रहे हैं, उज़्कुरुल्लाह ज़िक्रन। अभी तो हम एक दो तस्बीह पे रुके हुए हैं साहब, उज़्कुरुल्लाह ज़िक्रन कसीरा, एक वक्त नहीं, सुबह कर ले या शाम कर ले। अल्लाह फरमाते हैं वसब्बिहूहु बुकरतन व असीला, इनाम क्या मिलेगा, हुवल्लज़ी युसल्ली अलैकुम। वाह कैसी बेचैनी है, काम का नतीजा तो ये होना चाहिए, नखबते दारंदो किबर जूशहा, कायनात की दौलत को जूतों की नोक पे ठुकरा के हम अपने में मस्त मगन रहे। ला अस्अलुकुम अलैहि अजरा इन अजरी इल्ला अल्लाह। लेकिन साहब क्या बात है, अभी जो अंदरूनी चैन सुकून वो मैसर नहीं आया है, क्योंकि अभी ये रिश्ता ही नहीं हमारा जुड़ा। अभी हमने खिलवाड़ करने साहब, दावत तबलीग से भी, खानकाह से भी, मदारिस से भी, एक रसम से अदा कर रहे हैं। हजरत वाली साहब फरमाते थे जिस काम में भी रसमियत आती है रूहानियत निकल जाती है। तो साहब कहे तो करें इंशाल्लाह कि हुवल्लज़ी युसल्ली अलैकुम व मलाइकतुहु, अल्लाह रहमतों की बरसात बरसाएंगे, फरिश्ते बुलंदी दर्जात की दुआ करेंगे। आखिर का वादा देखें, लियुखरिजकुम मिन अज़्ज़ुलुमाति इला नूर, वादा भी हो गया कि फितने तो आएंगे, युस्बिहु रजुलु मुमिना व युमसिहु उलमा, तक शकीली फितने का गिरफ्तार में गिरफ्तार हो रहे हैं। हाँ, शहरों में जहां आना जाना उलमा वाइजीन का दुआत का आसान है, मुबल्लिगीन का, गांव देहातों का क्या हाल। हम तो मुतमईन जो कुछ बचा वक्त वो मोबाइल है हमारा, साफ करने के क्या काम। अगर आदमी फिक्रमंद हो जाए तो, अगर डेयरी फार्म में कोई इमाम है मुदर्रिस है तो पता चला कि माशाल्लाह ये कारगुजारी है कि मजदूर अक्सर मुसलमान, और कब जागते हैं दूध निकालने, रात 3 बजे। दिल्ली में न जाना हुआ, बयान था, हमने जिक्र पे बात किया कि माशाल्लाह अगर ये मजदूर तय करें दूध अल्लाह का जिक्र करते निकालेंगे, क्यों नहीं माहौल बन सकता। अगर गंगोह के धोबी घाट पर जब धोबी मैल छुड़ाने के लिए अपने लकड़ी के पाठ पर कपड़ा पटकता था तो क्या कहता था, ला इलाहा इल्लल्लाह। दारुल देवबंद के सदर गेट पर आवेजा लटकाया हुआ घंटा बजाने वाला अगर दरबान उस पर हथौड़े की जर्ब लगाता था तो कहता था ला इलाहा
इल्लल्लाह, तो हमारा कारखानों में काम करने वाला मजदूर, बेकरी में पाव सेकने वाला मजदूर, गाड़ी चलाने वाला मजदूर भाई और दूध निकालने वाला मजदूर क्यों नहीं अल्लाह का जिक्र कर सकता? हमने माहौल ही नहीं बनाया, हमने तबीयत से डेयरी फार्म का दूध पिया, घी खाया, मलाई लपेटा, लेकिन कभी जाकर ये नहीं अखबार लिए कि भाई नमाज याद है, कलमा याद है, कारगुजारी देखे, कलमा तक नहीं याद। हाँ तो मेरे भाइयों तय करें इंशाल्लाह, कमर बस्ता होकर इंशाल्लाह तहफ्फुज़े खत्मे नबुव्वत की तन मन धन से खिदमत करेंगे। हाँ हमारी कारगुजारियां, आखिरी एक बात कह के कारगुजारियां, हजरत वाली साहब रहमतुल्लाह मकदम कहा करते थे उलमा की, जब बात उलमा में बात होती थी और मुतवस्सिलीन में, कि आमाल दरबारे मुबारक में पेश होते हैं, आदमी जैसी जिंदगी गुजारेगा गैर इख्तियारी वफात पीर के दिन की अल्लाह अता करेंगे। कि पेट की जांच में टेस्ट लिखा गया दूरबीन के जरिए, पेट में डाल के दूरबीन जांच की जाती है, बेहोश करना जरूरी, वाली साहब पे वो टेस्ट किया गया सैफी हॉस्पिटल में, तब दवा का असर, बेहोश है, व्हीलचेयर पे हमने बिठाया और साथी जो थे खादिम बेध्यानी गफलत में, हजरत वाली साहब बिल्कुल काबू नहीं है, हाथ पैर ढीले हैं, बेध्यानी ने चप्पल बाएं पैर में पहनाना शुरू किया, जबान से कुछ नहीं कहा, पैर झटका, अरे समझ रहे शाम, हाँ सुबह फजर के करीब इंतकाल हुआ, सात रमजान मुबारक को ऐलान किया गया, जोहर के बाद इंशाल्लाह जनाजा 2:30 बजे तदफीन, जहां भाईकल्ला नारियलवाड़ी कब्रस्तान रई रोड एक मस्जिद करीब में है, इमाम साहब के वालिद हजरत वाली साहब के मुरीद थे, इमाम साहब दावत के दावत का गलबा है, काम करते हैं, अपने वालिद के शेख की कदर थी, मिलने आके मोहब्बत करते, किताबें पढ़ा करते थे, कहते बड़ा शदीद अलील बीमार था, रोजा रखकर धूप में नहीं जा सकता था, गम था, हजरत की रहलत हो गई, मैं जनाजे में जा सकता हूँ, मैं तकफीन के लिए कब्रस्तान सर उठा के सुने ताकि दिल बात कानों के रास्ते से दिल में उतरे। एक आध दोस्तों की एक आध है इस मजलिस में जिनकी गर्दन झुकी हुई या तो मुराकबे में है या अर्श मुअल्ला पे, नहीं नहीं अब देख रहे हैं, एक आध थे और एक आध ऐसे शायद और है, नहीं अब सब ही उस्ताद गिरामी हजरत मुफ्ती राय एक आध है अभी, हाँ मुराकबे में, गहरे मुराकबे में थे, सर तो उठाया लेकिन हमको नजर नहीं आ रहे थे, हाँ अब नजर आने लगे हैं, हजरत मुफ्ती राशिद साहब आजमी दामत बरकातुहुम नायब मुफ्ती दारुल उलूम देवबंद सुल्लम पढ़ाते हुए दारुलों में कहते थे मौली साहब आपका एक साथी है जो जाने क्या तलाश कर रहा है, मैं उसे देख रहा हूँ लेकिन वो मुझे नहीं देखता, अब एक है तो कौन है साहब, हर एक मुतवज्जे हो जाता। तो इमाम साहब ने कहा कि बड़ा तबीयत पे असर था, जोहर पढ़ाया और गमगीन था, जाके ले गया, रोजा रखा, नींद आ गई, ख्वाब देखता हूँ सरकार मदीना सैयदुल अंबिया हजरत मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक जगह इंतजार की कैफियत में तशरीफ फरमा है, उन्होंने पूछा सरकार आप यहाँ किसका इंतजार है, जवाब मिला मुनीर अहमद आ रहे हैं, उनके इस्तकबाल के लिए खड़ा हूँ, साहब दरबार में आमाल पेश होते हैं। हाँ पूरा महीना गुजरात के मशहूर इदारे के मुदर्रिस रमजान का पूरा महीना उमरे पे थे, उन्होंने कहा हजरत की रहलत से 3 दिन कबल मुसलसल एक ही ख्वाब आता, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे तुम्हारे शेख का इंतजार है। साहब हमें कारगुजारी पेश होती, हमारा साथी दारुल उलूम देवबंद का हरियाणा मेवात का सीधा साधा, दारुल उलूम में कोई तारुफ नहीं था, दो अरबी डोम से दौरे तक रहने का मौका अल्लाह ने दिया, बाद में अरबी अदब में मजाहिर जाना हुआ, साथ बैठने लगा तो बेतकल्लुफी हुई, फिर अपने अपने रास्ते वो खिदमत अंजाम देने लगे, लॉकडाउन के बाद मुलाकात हुई, कहने लगे अब्दुल रशीद भाई सीधा साधा कोई बनावट नहीं, आपको बताऊं बड़ी अजीब बात मेरे साथ पेश आई, जिस मदरसे में खिदमत करता था भंगी ने छुट्टी कर दिया, 3 दिन नहीं आया,
बड़ा बैतुल खला गंदा हो गया, बच्चों में कुछ होते जो बढ़ चढ़ कर खिदमत करना चाहते हैं, कहते हैं ऐसे बच्चों से कहा बच्चों आओ हम साफ कर देते हैं। उन्होंने कहा जब क्यों नहीं, रात का सन्नाटा हुआ और बच्चे कमरों में जाके लेट गए, कहते वो बच्चे मैं गए और सफाई शुरू किया सब साफ, एक बैतुल खला में जितना पानी डालता वो उबल के गंदगी और बाहर आती। कहते कुछ कोशिश करके बच्चों से कहा बच्चों जाओ नहा धो के आराम करो, ये नहीं साफ होगा। वो बच्चे चले गए, कहते मैं गया अंदर से कुंडी लगाया, लुंगी बनियाई में था, मैंने हाथ ही अपना डाल दिया, आंखों में आंसू आ गए, अल्लाह आपकी रजा के लिए कर रहा हूं। मरकज हजरत निजामुद्दीन में सुनी बात नियत अजमत की याद आ गई कि जब इब्तदाई दौर था मरकज हजरत निजामुद्दीन में बैतुल खला में ड्रेनेज नहीं था कि हमने किया है, अजीब लतीफे बाज मिजाज के बच्चे रहते, हम और आप भी जब तालिबीन थे कुछ कम शैतान नहीं थे, किसी की से पना अगर शैतान मांगता है तो वो कौन, दारे जदीद दारुलूम का 13 नंबर कमरा उसके सामने के बैतुल खला में किसी मंचले ने खुरच खुरच के खुश खती में लिख रखा था इस चमन में आपको आना है बार बार अपने किए पर पानी बहाना है बार बार, कहां कहां मशादी करते हैं खुश खती की, और एकदम एकदम जो है नक्शे है तो भाई ऐसे तो मिट जाएगा, हाँ इसको नक्शी कर देना है कतबा बना देना। तो साहब हजरत मियां जी अजमत का ये निजाम नहीं था, बैतुल खला में 3 के डब्बे कनस्तर रखे रहते थे, आदमी फारिग होता शाम तक भर जाते, ना जाने रात की तारीकी में कौन सी नई मदद आती, सुबह साफ सुथरे और चमकदार मिलते, आप दीदा हो गए कि कोई गैबी मदद नहीं, वो हम खुदाम और हजरत जी माना यूसुफ साहब हाँ साहब ऐसे नहीं, कामों में दावत के कामों में कबूलियत का अंसुर आया, खानकाहों में कबूलियत का अंसुर आया, मकातिब के मेहनतें बढ़ी हैं, बड़ी कुर्बानियां हमारे मशायख ने दी हैं साहब, हम उनके सदके की रोटियां तोड़ रहे हैं साहब, वरना क्या तन्हाई में कोई मोबाइल पे खिलाते हैं, हम जानते हैं अल्लाह जानते हैं, अल्लाह जानते हैं, हाँ आहट देखे कैसी आफाक से कैसी, अल्लाह की तरफ से कैसे फैसले, मदारिस यूपी के क्या हाल, हाँ धड़कने थम रही थी फिर वही मुखलिसीन की आहें काम कर गए साहब, वरना जो अजायम थे कि इस बार आर पार की बात थी साहब, ऐसे मुखलिसीन के आंसुओं की लाज अल्लाह ने रख लिया, अल्लाह आइंदा भी। तो मेरे भाइयों वो साथी कहने लगा हाँ क्यों बात पे ही है, इसी नौ का नियत अजमत साहब हजरत पाली साहब से सुना, हजरत मौलाना सईद अहमद खान साहब मक्की रहमतुल्लाह अलैह मक्का मुकर्रमा में मुकीम दावत के सिलसिले में जिस मस्जिद में कयाम था, दिन भर इस्तेमाल होता है इस्तिंजा खाना बैतुल खला, रात को साफ हो जाता है, एक साथी ने क्या बड़ी कोशिश किया कि कौन करता है देखूं, नहीं पता लगा पाया, एक दिन रात को अचानक नींद खुली, दाएं बाएं चौकन्ना पारी होके आए होंगे कि अभी तो साफ नहीं अब शायद कोई उठेगा, कहते हैं कुछ पहर के बाद हजरत मौलाना सईद अहमद खान साहब उठे और धीरे धीरे दाएं बाएं देखा, हजरत ने सोचा सुभान अल्लाह साहब तो कुछ तो ऐसी अदाएं हैं, कुछ ऐसी अदाएं कि वो साथी कहता है कि मैं कुंडी बनकर के बैठा हाथ डाला तो मदरसे के मासूम बच्चे शैंपू का पाउच है साबुन का कवर है बचपना पत्थर लुढ़का देते हैं, वो सब चीजें फंसी थी, निकाला साफ कर दिया और नहा धो के लेटा तो मेरी किस्मत जाग गई, ख्वाब देखता हूँ इस्तेमा हो रहा है स्टेज लगा है, नूरानियत का क्या कहना, अल्लाह की मखलूक लपक लपक कर दौड़ रही है, हर एक की जबान पे एक ही बात मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम। वो कहते हैं अंधे को तो आंखें मिल गई, मैंने अपनी रफ्तार बढ़ाया अभी दूर ही था, जैसे मेहमानों ने खुसूसी से कहा जाता है ना तशरीफ लाए, कहता सरकार मदीना मेरे आका सैयदुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने कहा आ जा, तो सोचता हूं क्या करके सोया था, तो एक ही बात समझ में आती है मेहमान ने रसूल का पाखाना धुल के सोया, तो साहब कुछ तो रविश फिक्रों को बढ़ाकर
हाँ, एक तरफ हमें जाहिरी फिक्रमंदी में इजाफा करना है, दूसरी तरफ गौर करना है कि हमारे काबिरीन जिस रूहानी स्प्रिट के साथ अल्लाह के साथ ताल्लुक मजबूत करके, वरना सिर्फ जाहिरदारी, बड़ी प्यारी बात हजरत मौलाना इब्राहिम साहब देवला अहमद बरकातुन में अल्लाह हजरत की उम्र में आपकी हमारे सारे काबिरीन जहनों की तफरीक की लकीरों को मिटा दे अल्लाह वास्ते, अल्लाह वास्ते मिटा दे। जाहिर में सही दुआओं में तो मांगे सबकी आफियत, उम्रों में बरकत, दूरियों को खत्म होने और खलीज के पटने की दुआएं तो मांगे। अल्लाह जमीयत को एक कर दे, अल्लाह के बाप को एक कर दे, हम कमजोरों पे तरस खा, अल्लाह हमें उलमा का मददगार बना, हमदर्द और गमखार बना, हमें ताउन करने वाला हौसला बढ़ा। जैसे बात कितनी अच्छी आई कि तलबा की हौसला अफजाई से कैसा तब्दीली पैदा होती, ऐसे ही अपने साथ पढ़ाने वाला मदरिस भी मुस्तैक करता है। अगर उसके बच्चों का नंबर आया तो जल न जाए, हसद में मुब्तला ना हो जाए, कोयला ना हो जाए, दुआएं मांगे, तारीफ करें, हाँ हिम्मत हिम्मत बढ़ाए, खुद कोशिश बढ़ा दें। तो साहब हमारे बड़ों ने जिन सिफात के साथ हजरत मौलाना इब्राहिम साहब देवरा दामद बरकातों ने फरमाया था, हमारे मेहनत का मकसद ये नहीं है कि चिल्ले के कितने, चार महीने के कितने, बैरून के तादाद नहीं, हमारी मेहनत का मकसद ये है सिफात वाले की। हजरत वाली साहब रहमतुल्लाह अलैह यही कहते थे, हमारे बैठने जमा होने का मकसद ये नहीं उलूम व मारिफ हकायक और निकात बयान किए जाएं, मकसद ये है जिंदगी शरीयत और सुन्नत के मुताबिक हो जाए, अल्लाह का ताल्लुक बंदों की जात से, जात का नहीं बल्कि सिफात का होता है। तो मैं खुद आज की इस मुबारक सहरोजा मजलिस की इख्तितामी गोया कल है, लेकिन इस हवाले से आखिरी आज के दिन की नशिस्त की बरकत से नियत करूं इंशाअल्लाह सिफात बनाने की कोशिश करूंगा। आज देखूंगा कि अकायद और ईमानियात के अतबार से खुद मेरे अंदर क्या तरक्की, यौमिया बुनियाद पर मेरी बीवी बच्चों में मैं क्या मुजाकरा कर रहा हूँ, हाँ मेरे तलबा और तालिबात में जो पढ़ के चले गए, ग्रुप्स बने हैं शाम साथ, कुछ तो ऐसा पर्सनल ग्रुप बनाए दीनी दोस्ती की, एक बार मुख्तसर से वक्त में डेढ़ मिनट, दो मिनट, तीन मिनट में सलीके से कर ली जाए, पेश कर दी जाए। हाँ अकायद के हवाले से ईमानियात, इबादात के सिलसिले में मामलात की सफाई, माशरत की पाकीज़गी, जब आदमी अहलुल्लाह के पास बैठता हैरत होती। शेखुल हदीस साहब ने हजरत वाली साहब को लिखा, हजरत कहने को बुखारी पढ़ाता था लेकिन बहन का हक था कि नहीं। हमदारुल देवबंद ने हमारा इम्तिहान लेने आने वाले मुफ्ती मकसूद साहब का क्लिप सुना, कहते हैं शेख शेखुल हदीस साहब लॉजिक बयान करते हैं, मुफ्ती साहब हम ना तो किसी का हम निराश में लेते हैं ना देते हैं, क्या बयान करें, ना लेते हैं और ना साहब किसी ने आपसे कुछ लिया, आपका हक आपको इख्तियार माफ कर दे, लेकिन आपने ले रखा है तो उस बुनियाद पे कहें कि मैंने उसका माफ किया, अब इसका नहीं लौटाऊंगा, है गुंजाइश। हजरत वाली साहब रहमतुल्लाह अलैह चूंकि बात आई थी, फरमाया करते थे अल्लामा शामी रहमतुल्लाह अलैह ने फतावा शाम में लिखा है कि ना हक तलबा को मारने वाले से अल्लाह इंतकाम लेंगे। बात याद आई, बात याद आई साहब। तो मामला कि एक काजी दारुल कज़ा मुंबई में संभालते हैं, हजरत वाली साहब को लिखा, हजरत वक्त में खयानत करता था, मोबाइल पे बातें करता था, अब फिक्र पैदा, बरकत ऐसे नहीं आती साहब, सारी जाहिरदारियों के सर के बरतने के बावजूद अगर मेहनत में कोई कमी रह रही है, नतायज का हुसूल, अहदाफ हमने जो मुकर्रर किए, गोल्स तय किए थे हमने कि हमको यहाँ तक पहुंचना है, जब से मैं चला हूँ मेरी मंजिल पे नजर है, आंखों ने कभी मील का पत्थर नहीं देखा, तो एक ही वजह कि अल्लाह की नुसरत और मदद नहीं आई, और अल्लाह की मदद के बगैर साहब कुछ नहीं हो सकता। तो तय करें, उलमा ने लिखा कि जब हमसे खयानतें हुई हैं, तौबा करते तो हम अपने मामलात इंशाअल्लाह दुरुस्त करेंगे, हाँ अपनी माशरती जिंदगी। हजरत वाली साहब कहते थे कुछ बैत होने वाली आलिमा खवातीन खत लिखती है, हजरत दुआएं मांग के आलिम शोहर मांगा था अल्लाह से, और अब जब अल्लाह ने आलिम दे दिया तो तन्हाइयां ऐसी हैं कि आलिम साहब फिल्में देखते हैं,
घरवाली के सामने तो सब जा गया। आज इसका बराबर से आलिम साहब ने कहा कि मुफ्ती साहब कहने को आलिमा है लेकिन तिलावत की फिक्र नहीं, जिक्र की फिक्र नहीं, और जो है बनने समझने का बड़ा शौक। वक्त चूंकि कम था मैंने पूछा पर्दा, तो कहे वो तो बड़ा एहतियात करती है, तो खूबियों की तो तारीफ मुझे उनसे कहना है, ये तो खूबी की बात है आपके लिए बनती और समझती है, वरना अक्सर की शिकायत देख ले क्या है कि घर में तो माशाल्लाह अचानक नजर पड़ जाए तो आदमी घबरा के कहता है अऊज बिल्लाह मिन शैतान रजीम कि ये हूर है या चुड़ैल है। और अभी कोई फंक्शन हो, कोई प्रोग्राम हो, कोई दावत हो तो साहब क्या कहना। तो ये है कि जानिबैन से माए बहने और कुर्बानी देने वाली मालिमान कि हमें एक मुनज्जम तौर पे फिक्रमंदी वाली, मैं खुद अपनी जात से तय करूं कमी कोताही पर तौबा करेंगे इंशाअल्लाह भाई, माफी मांगेंगे, एक तरकीब बनाएंगे, जैसे हमें नज्म व इंतजाम के हवाले से मिसाली मुनज्जम मकतब कायम करना है, ऐसे मिसाली और मुनज्जम मालिम मुदर्रिस मालिमा और मुदर्रिसा बनना है इंशाअल्लाह। हाँ, अपनी जात, अपना घर, अपना माशरा, अपना मोहल्ला, अपनी जो जो तालिबान हैं, फारिग बच्चे हैं, उन सब से दोस्ती कायम करके। एक बड़ी कमी क्या है, किसी ने कोई सवाल किया हमें नहीं पता तो बोल कर दे अरे छोड़ तू भी किसमें पड़ा है, अरे नहीं पता तो कहिए ना, इंशाअल्लाह फला आलिम साहब का नंबर देता हूँ ना। कोई क्लाइंट थोड़ी है कि अपना ग्राहक खत्म हो जाएगा, क्या सोचेगा नहीं पता, दयानतदारी का तकाजा ये है साहब कि उसे मुतमईन किया जाए। बड़ी जड़ ये भी है कि जो सवालात इश्कालात मुस्तशरिकीन की जानिब से इस्लाम के हवाले से पैदा किए जा रहे हैं, काबिले इत्मीनान बस जवाबात नहीं मिल पाए, उसकी वजह उलमा से पूरी है, आप पूछते नहीं, तो इंशाअल्लाह हमारे बड़ों का ये आना अल्लाह मुबारक करे। खास तौर पे कुरन के नौजवान और यहाँ की दीनी बहनों ने आई हुई मस्तूरात मेहमान मालिमात खवातीन के लिए अपने तकाजों से खुद को फारिग करके 30-35-40 के करीब बताया गया माशाल्लाह कुरन की मस्तूरात खिदमत में जमा है। अल्लाह इस खुलूस को, हमारे आने वाले उलमाए किराम को, आने उनके खुलूस को, पूरे वक्त के और यहाँ के जवानों की मेहनत कुर्बानी ताउन को अल्लाह कबूल फरमाने। जो कुछ कहा सुना गया अल्लाह पाक अमल की तौफीक दे, अल्लाह हमें अपने बड़ों के लिए बेहतरीन सबके जारिया बना दे, हमारी बेहतरीन कारगुजारी हमारे बड़ों के